रेगिस्तान में सारे तोते उड़ान की प्रैक्टिस कर रहे थे। अचानक एक आर्मी वाले की मदद की आवाज आती है, मुझे बचाओ। बड़ा हरा तोता तुरंत सारे तोतों को इकट्ठा करता है और बोला, चलो टीम, सैनिक मुसीबत में है। तोते आसमान से तेजी से नीचे आते हैं और देखते हैं कि आतंकवादियों ने एक आर्मी सैनिक को पकड़ रखा है। सब तोते एक साथ हमला करते। किसी ने चोंच से रस्सी काटी, किसी ने रेत उड़ाकर दुश्मनों की आंखें बंद कर दी और बड़ा तोता जोर से चिल्लाकर उन्हें भगा देता है। आर्मी वाला आजाद होकर रो पड़ता है। किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया। सब तोते मिलकर चिल्लाते हैं, आर्मी के लिए लाइक सब्सक्राइब तो बनता है।